आशा करछि आपण माने बहुत ही बड़ा थिबे मु भी बहुत ही बड़ा अछि एंड आज आमे जाउछु नै मु कहबिनी आजा कहबे आज आमे कोड जाउछु चित्रकूट कोडी चित्रकूट तो आपण कोडी अछि सेडा एडा कोटपाड़ा डेंगरी जगदलपुर आमे जाउछु चित्रकूट वाटरफॉल समस्त रेडी हे सालुने एंड रातिरे आमे जिबू बाबा रेडी है सारे बाबा टे देखला आई आई रो चश्मा पूरा छानी मार बाबू देख तो यस एडा उड़कीगा हेलो दोस्तों ये दे तोर एटा की रूपलो झियो की गुलगुलालो सब लोग बितरबू जींस रे पिन्हे दे से गाड़ी रे गला की राखी जरी पिन्हे गला दूर दा रख वो सामान बसले माई देख लटे इस मां देखो अरे कबे बसी गली हां देख चला जय मां माणिकेश्वरी की भवानीपटना चित्रकूट एटा पूरा 2 वर्ष पर लॉकडाउन सरीला परे जाके पूरा फैमिली टूर बाहर बुलिबा पाई देखिबा चलत केमिति मजा लागुची रास्ता रे हम केमिति मजा करछु चलत देखिबा सब आए से पी ठंडा ए कपड़ा फिंगर दे लगे दियो रे कपड़ा हाय गाइस आगे बिस्कुट खाते हैं बाबा मोटड़ी पानी दियो तो पानी दे आई को डाले ना ओडा नियो आई पानी भाई रोड हो जाए बहुत ठंडा चा पीवा पे हमें पानी रे अटकी थिलु भोको आंदा ने ओ यार बहुत ठंडा हां मम्मी एने ना क्वेश्चन no दिन बहुत ही ठंडा लगुचे टाइम हो गलानी 6:30 दिन भी हो गलानी आम आउ थे गोटे जगार अच्छु मम्मी एटा छत्तीसगढ़ भीतर को पहुंची गलो ना छत्तीसगढ़ भीतर को पहुंची सारलु ना हम प्रीति ए प्रीति हाउस देखिया सेडे केतल गरम प्रीति आ हिंदी कहबुआ हेलो गाइस हम लोग छत्तीसगढ़ में हैं और इतना ठंडा लगता है जो हम थरथरा जाता है थर कर पूरा इतने शीत करता है जो मुझे खाली पता बोलता है क्योंकि चप्पल सब मेरा गाड़ी में रख दिया है और मुझे उठा का चाय पीता है लेकिन कुछ भी नहीं ये हमारा अप्पा है जो कि 15 दिन से भागता है। देखा जाने बाबा यार बोल
चल यार देखा जी चश्मा मामा केमती लागुची ठंडा बहुत ठंडा हिंदी वेरी ଟିକେ କୁହ। ठंडा बहुत बढ़िया है यहाँ पर मामा ठंडा केमती लागुची ठंडा केमती लागुची ना बहुत है जाड़ लग रहा है बहुत जाड़ है आई ठंडा केमती लागुची जबर ठंडा लाଗୁଛି ए माई ठंडा କଷ୍ଟ ସେଥିଲାଗି आ घोड़ी हेची ସାର ଗଡି ଯାଇଛି ଆଉ ମଫଲର ଲଗେଇଛି चश्मा ଗୋଟେ ଲଗେଇଛି ଚଷମା ଲଗେଇଛି हाय आम ए जंगल भितर अच्छु किंतु गोटे बहुत बड़ प्रॉब्लम होगला कार रा टायर पंचर हो गला गाड़ी इटा हला के दलदली गला पूरा गाड़ी तो लागी कि चौका के देखी एबे सडन ए नांगो देखर सो गंगा जो गया से डंडा डाई मारे दो फाइनली गाड़ी ठीक ही गला एंड यहाँ बीबा भी सही गला बीबी सेटा तो मु आन फिर दवा के घरु एबे हमें पहुंच गलु चित्रकूट रे एंड देखि पड़ते बहुत ही गहली अच्छी और इस पटे भी बहुत ही गहली अच्छी चला जीवा बुलिवा अच्छा तुम कहले पर अखा उठे घोड़े कि नाय बोली आइलु कोटु जान थाबी करे अखा अखा ओखा तारा कोन के तो म गेली लो सोई पड़ची गेली काई वाह जाना दे फास्ट गरम गरम डोसा खाइदबा देन तापरे बुलिबा बहुत ही सुंदर जगह है देखि पारे एटा होची वाटरफॉल शीत टिके कमी गला कहीं खरा हेलानी एंड आम सुंदरी को देखंतु कहीं को देखा तो मुंह देखा तो बोली बहुत ही सुंदर जगह जगह पे तो प्लीज गोटे लाइक दे देबे जरूरी इंद्रावती नदीर पानीटा ये वाटरफॉल रे आसुची एंड देखि पारे तळे बोटिंग पई भी अच्छी सुविधा माने कितने मजा लगुथियो वाओ देखा गयो तो कोड वास्ता चलम तो एबे जिबा तळकु एंड वाटरफॉल रा मजा नबा ओ भाई कहाँ हिच गा नेचर ट्रेल गेट टू चित्रकूट वाह कौन जगह रे बाबू बहुत सुंदर प्लेस है व्हाट अ नाइस प्लेस वाओ मम्मी देखो तो केमती फील होची हां केमती फील होची मते बहुत बहुत हां जाची ये मो हां करूची तापरे हमें वोटिंग रे भी बसी गलु दे मामा के सरी मोर गोला हटी जाई किए नै ठीक भल लागला कोनी हला लागला हां कोटे लोग चलो जना तुम सामने तो वो एक बार पांच ता पुलिस अरे काल के आउट जाओ तब दीदी जाना रे भाई पक्को बोल के दिया हमरा हां बाप रे अगला इसको करना है हां सतुरी ई मजा लगे ना
क्या है नहीं क्या नहीं क्या डरा और देखो हाय करो साले मला होली नाही असेल की माबरू कोटा कोटाडू हाय करो हाय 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 ଆଉ ଗଣପତି નું ଆଉ ओ ପଇସା ଏଇରେ ବାହାରିବ ई मो खतरा आइची ଫୋନ କଥା କଥା आ मो केना हरि सगने गांधी के ठंडा ଉକାଳି ମାରା କହିଲା ମୁଁ वीडियो पूरा वीडियो करो भाई करूची देखा जाउची ना ठंडा नहीं लागे अरे छठी में पानी मिला ए नहीं नहीं ए मंचा सोना नहीं रो ये कर दे हेलो छोटी के ଲହଡ ନାହିଁ नहीं नहीं पानी तो कितने बोले तो ठंडा नहीं ଲହଡ ଟିକେ ପାଣି ହବିବ वाओ कितने मजा लगिला भीजी गली ऊपर हमें भी सब भीजी गले देखो देखो तर मुंह देखो तो आइले भीजी जीवो हां राई भाई बोटिंग में हम जो जाइथिलो से हमको पूरा झरणा तळु पूरा नेला एंड सेठो बहुत ही पानी प्रेशर थिला तो सेति पे हम से पाखर वीडियो बने पारलिनी मते तो जगहटा बहुत ही भल लागिला आपण मन को केमति लागिला प्लीज कमेंट करंतु एंड लाइक कर दियंतु वीडियो टाको।